एमिनेंट स्पीकर ऑफ द डे डॉक्टर अशोक कुमार राय सर, आप सभी हमारे लिए पूज्य हैं। अपने व्यस्त कार्यक्रम से आपने विश्वविद्यालय द्वारा आयोजन के लिए समय निकाला। हम आप लोगों की उपस्थिति निश्चय ही हमें प्रोत्साहित करती है। आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। हम भारतवर्ष के स्वयं संस्कृति के वाहक हैं। यह स्थिति हमें किसी भी प्रस्तुतिकरण के पूर्व अपनी आराध्य विद्या की देवी माँ सरस्वती की वंदना करना सिखाती है। मैं अपने सहयोगी इंजीनियर पितोष त्रिपाठी सर से निवेदन करती हूँ कि वह ऑनलाइन मोड में सरस्वती वंदना प्रस्तुत करें। विद्या की देवी माँ सरस्वती सभी का कल्याण करें, सभी को कुशाग्र बुद्धि प्रदान करें। अब हम इस अयोध्या की पावन धरती से धरती पर उपस्थित अवध विश्वविद्यालय की संस्कृति के अनुसार विश्वविद्यालय के कुल गीत का वंदन करते हैं। इसके लिए मैं पुनः पारितोष त्रिपाठी जी से आग्रह करती हूँ कि वह कुल गीत का प्रस्तुतिकरण करें। शान का मंदिर
ज्ञान का मंदिर, राष्ट्र के उत्थान का मंदिर. दिस ब्यूटिफुल कुलगीत इज इटसेल्फ ए कंप्लीट डेफिनेशन ऑफ द कल्चर ऑफ आवर यूनिवर्सिटी, द कल्चर ऑफ अयोध्या. एज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस टुडे, वी ऑल आर गैदर्ड हियर ऑन दिस प्लेटफॉर्म टू सेलिब्रेट नेशनल कॉन्स्टिट्यूशन डे, संविधान दिवस. बिकॉज ऑन दिस डे in year 1949, the constitution assembly of India has adopted the constitution of India. Our university is organizing this webinar to enhance the significance of National Constitution Day. For now, to give a brief about the program and for welcome speech, I would like to welcome the Dean Student Welfare, Professor Neelam Pathak ma'am, from the Department of Biochemistry, Dr. Ram Manohar Lohia Awadh University. Welcome, ma'am. Thank you, Shambhavi. Yes, ma'am. A very good afternoon to all of you. Honorable Professor Ravishankar Singh sir, Vice Chancellor Dr. Ram Manohar Lohia Awadh University, Ayodhya. Honorable Justice P.K. Srivastava sir, Justice High Court, Allahabad. Dr. Ashok Kumar Rai, Dean Faculty of Law, Dr. Ram Manohar Lohia Awadh University, Ayodhya, Deans, Directors, HODs, faculty members, dear colleagues, and my dear student. I thank you all for joining the webinar. On behalf of Dr. Ram Manohar Lohia Awadh University, it is my pleasure to welcome you all in this webinar. With the guidance and encouragement of our Honorable Vice Chancellor, Professor Ravishankar Singh sir, we have been able to assemble for this event at this evening to organize a webinar on fundamental principles of Indian Constitution at the eve of Samvidhan Divas. We are honored to have Honorable Justice Sri P.K. Srivastava ji as our chief guest. I heartily welcome you, sir, in this webinar. I would like to thank you to our respected chief guest who accepted our invitation to share his view with us today. On behalf of whole university fraternity, I welcome you, sir. Our guest of honor is not able to join us due to sad demise of his mother. We feel sad for him and we send our condolences to him. I also welcome eminent speaker of and our colleague, Dr. Ashok Kumar Rai, Dean Faculty of Law, Dr. Ram Manohar Lohia Awadh University, Ayodhya. I'm pretty sure all of us will be enlightened and benefited after listening to the insights and facts
on an institution which they gained through all these years. I welcome our respected Dean, Faculty of Management, Professor Ashok Shukla sir, our Registrar, Sri Umanaji, and Senior Professor, Principals and Teachers of Colleges, and all my colleagues, and again, all my dear students. November 26, which was earlier celebrated as Law Day, marks the day when India had adopted its constitution back in 1949. More than 2 years after attaining independence from the British rule, the constitution came into effect next year on 26 January 1950, you all know, on the Republic Day. This day has been notified by the Government of India as Constitution Day, Samvidhan Divas, in 2015. For this, we should thankful to our Honorable Prime Minister, Sri Narendra Modi ji. As Mahatma Gandhi, father of our nation, said, a nation's culture resides in the hearts and in the souls of its people. Our ability to reach unity in diversity will be the beauty and the best of our civilization. And this is the soul of our Indian constitution. May our dream of a new tomorrow come true for us. Freedom in mind, faith in words, pride in our hearts, and memories in our souls. Let's salute the nation of constitution on this Constitution Day 2020. Jai Hind, Jai Bharat. With this, I am going to stop my voice because I am not the person of law. And I welcome all of you in this platform. Thank you all. Thank you very much, ma'am. Thank you very much, ma'am. Thank you for apprising us about the program and upcoming events. Now, I would like to request our Honorable Professor Ravi Shankar Singh, sir, to grace this webinar with his presidential address. Welcome, sir. Thank you. Very good afternoon to all of you. As we all know, we are assembled today to celebrate the anniversary of an important event, the anniversary of the adoption of our constitution, the day on which framers of the Indian constitution subscribes to this document by signing on it. Thereafter, the philosophy of the constitution based on social, economic, and political were unfolded for the governance of the free India. We have every reason to be proud of and to celebrate that unique occasion. I take this opportunity to thank the founding fathers for this document, who spent a good deal of their time and energy in giving shape to this supreme law, which was to guide the future destination of the country. The motto of the Indian Constitution is, the welfare of the people should be the supreme law. The primary reason why we should be proud of our Constitution is that it promises governance through the rule of law. While in many countries which initially opted for a democratic form of government, the joy lasted for brief spells. Moreover, despite the complexity of our country, democracy has stabilized and democratic institutions have flourished in India. The survival of democracy in India has left many puzzled. It is true that such desired socio-national Constitution Day or Samvidhan Divas is celebrated on 26 November every year. The significance of this day is that this day in the year 1949, the Constituent Assembly of India adopted the Constitution of India. However, as you all know that Constitution of India came into effect on 26 January 1950 on Republic Day. Since 2015 was the 125th birth anniversary year of B.R. Ambedkar,
who is the drafter of the Indian Constitution. The government decided in May 2015 to celebrate this year in a big way, and Honorable Prime Minister of India, Narendra Modi ji, announced that 26 November will be celebrated as Constitution Day, Samvidhan Divas. In November 2015, the government officially announced celebration of the day. The gazette notification to this effect has been issued on November 19, 2015 by the Ministry of Social Justice and Empowerment. I am proud that whole university family is celebrating Samvidhan Divas with today's chief guest, Honorable Justice Sri P.K. Srivastava ji and Professor Rakesh Kumar Singh in this webinar. Congratulations on Samvidhan Divas 2020 and best wishes to all of you. Thank you very much. Thank you very much, sir. Thank you for enlightening us about the precious and priceless facts about the Constitution Day of India. Thank you very much. Now, I would like to welcome the chief guest of the webinar, Honorable Justice Pramod Kumar Srivastava, sir. I'm glad to share with you all that sir has completed his graduation in law from Gorakhpur University in 76. He has appointed as PCSJ in 1980. And sir has worked at Gorakhpur as well as Sonbhadra as the district judge. I welcome and give my sincere thanks to P.K. Srivastava, sir, for accepting our proposal and for being here with us. Kindly enlighten us with your kind words, sir. Hold on, Shambhavi. Yes, sir. Ma'am. I would like to add some more things here. So, ma'am. Sir was promoted as civil judge in February 1990. And again, he was promoted and joined higher judicial services in January 2000. And then he was elevated to Allahabad High Court in February 2015. And after retirement from High Court in 2017, he is doing work throughout the India. I welcome you, sir. And we are waiting to hear your talk. Thank you, sir. Thank you for such additional facts. Thank you very much. Welcome, sir. A respected VC sir, Professor Ravi Shankar Singh ji, Dr. Ashok Kumar Rai, Professor Neelam Pathak, Dr. Mukesh Kumar Verma, persons attending this webinar, including my friend Jasab, Mr. Gyan Chandra, and students. I'll request you to permit me to speak in Hindi and in English, both mix, because I was told that it is being conducted in Hindi only. Anyway, sure. Fundamental principles of Indian Constitution, our subject. I think Dr. Rai, who is expert in this subject, will give more light on this subject, but superficial things I'll tell you. Demand for Indian Constitution was very old. It was even in 1930, this demand was made formally. I think it was for the first time on 26 November 1930. I'm not sure the exact date. I think it was this day, 26 November 1930. Thereafter, demand was regularly repeated by Indians, especially Congress. कि भारतीयों के लिए संविधान बनाया जाए और जो हो तो
ब्रिटिश गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 बनाया था, लेकिन इसको तुरंत इसका विरोध किया गया इंडियंस द्वारा, भारतीय कांग्रेस द्वारा भी, कि ये भारतीयों द्वारा बनाया हुआ संविधान हमें चाहिए, न कि ब्रिटिश द्वारा। तो इस बारे में 1939 में कांग्रेस अधिवेशन में प्रस्ताव पारित किया गया तो और भेजा गया ब्रिटिश गवर्नमेंट को, उन्होंने आखिर में 1940 में एक्सेप्ट कर लिया। और फिर क्रिप्स कमीशन एक बना 1942 में, ये क्रिप्स कमीशन जो था इसने ये मान लिया इंडियंस की डिमांड फॉर्मली कि भारत में निर्वाचित संविधान सभा का गठन किया जाएगा, जिस उस उनका जो प्रस्ताव था और उसके द्वारा वो संविधान सभा ये संविधान बनाएगी। तो एक संविधान सभा बनाई गई जिसमें लगभग 296 सदस्य थे। ये सदस्य मूल रूप से वे लोग थे जो 1935 गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के तहत चुने गए थे विभिन्न स्टेट लेजिस्लेचर्स में। तो इस ये सभा बनी और इसकी पहली मीटिंग 9 दिसंबर 1946 में हुई थी, लेकिन उसको तुरंत ही उसका विरोध फिर मुस्लिम लीग द्वारा कर दिया गया, क्योंकि हमको पाकिस्तान चाहिए अलग से, हमको इससे संविधान से कोई मतलब नहीं है। कोई बात नहीं, फिर दो दिन बाद फिर इसकी सभा हुई। इसमें उस बैठक में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद साहब अध्यक्ष चुने गए संविधान सभा के, और जब तक ये काम पूरा नहीं हुआ तब तक वो इसी पद पे आसीन रहे। लगभग 3 साल का टाइम लगा, 250 करीब मीटिंग हुई अलग अलग उनकी कमेटियों की, लगभग एक दर्जन सभा का हुआ। आखिर में ये संविधान तैयार हो गया अगस्त 1947 में, उसका ड्राफ्ट, मतलब ड्राफ्ट नहीं, क्या क्या संविधान में शामिल होना चाहिए। तब अगस्त 1947 में एक ड्राफ्ट कमेटी बनी, मसौदा समिति जिसको कह सकते हैं, 7 मेंबर की, जो कि इट वाज हेडेड बाय डॉक्टर अंबेडकर। खैर फिर ये बनी और 26 नवंबर को जब फॉर्मली हर चीज ये ड्राफ्ट तैयार हो गया तो फिर संविधान सभा के समक्ष प्रस्तुत किया गया और उसी दिन इसको एडॉप्ट कर लिया गया उस फॉर्म में जो कि हमारे समक्ष है, मतलब हमारे समक्ष अमेंडमेंट के पहले तक था जब संविधान लागू हुआ। तो हाँ, एक इंटरेस्टिंग बात ये रही कि इस समय, नहीं मैं थोड़ा सा गलत बताया गया, जो 1930 वाली मीटिंग थी जिसमें पहली मीटिंग हुई थी वो 26 जनवरी 1930 को हुई थी, इसीलिए उसी की याद में संभवतः 26 जनवरी 1950 की डेट तय की गई कि इस दिन हम लागू करेंगे, क्योंकि पहली बार हम लोगों ने औपचारिक डिमांड इस संबंध में की थी। तो जब 26 जनवरी को लागू होने के ठीक पहले, 2 दिन पहले, फिर एक संविधान सभा की मीटिंग हुई और इसमें जनगणमन को नेशनल एंथम स्वीकार किया गया और वंदे मातरम को भी उसी स्टेटस का राष्ट्रगीत माना गया था। मतलब इससे संबंधित तो नहीं है क्योंकि इंटरेस्टिंग था इसलिए हमने बताया। तो ये जो इसकी संविधान की जो प्रस्तावना थी, जो पहली चीज हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन में पाते हैं संविधान में, ये इसकी प्रस्तावना है, इस उद्देश्य का प्रीएम्बल। तो प्रीएम्बल का अर्थ होता है टू गो बिफोर और इंट्रोडक्शन। भारत के संविधान के उद्देश्यों को प्रकट करने के लिए संविधान में ये प्रस्तावना इसलिए प्रस्तुत की गई ताकि लोगों को मालूम हो सके कि संविधान का सार क्या है, उसकी अपेक्षाएं क्या है, उसका उद्देश्य, उसका लक्ष्य क्या है, इसका दर्शन क्या है। तो इंट्रोडक्टरी स्टेटमेंट ऑफ एनी एक्ट इज प्रीएम्बल इन विच शोज पर्पस, फिलोसफी, यूजेस, आइडियाज, प्रिंसिपल्स एंड ऑब्जेक्टिव ऑफ द एक्ट, लाइक द सेम थिंग वॉज फॉर दिस कॉन्स्टिट्यूशन। तो इसके हम ये जो प्रीएम्बल है इसके शब्दों को दोहराने की जरूरत नहीं है, सबने पढ़े होंगे। इसका पहला शब्द है
जो इम्पोर्टेंट वर्ड्स हैं पहले उनको कुछ हम बताएंगे. वी द पीपल ऑफ इंडिया, आप लोगों ने देखा होगा कुछ इस नाम की किताबें भी हैं, वी द पीपल या वी द पीपल ऑफ इंडिया, कुछ वेब सीरीज में टेलीविजन की सीरीज भी बनी है वी द पीपल ऑफ इंडिया. ये इसी से लिया गया है, जब संविधान की बातें होती हैं तो पहला शब्द आता है वी द पीपल ऑफ इंडिया. इट एस्टेब्लिशेस पावर सोर्स ऑफ आवर कॉन्स्टिट्यूशन, मीनिंग thereby the constitution was not made by outside source or authority, but it has been made by people of India. On behalf of people of India, the Constituent Assembly had formulated this document and gave to us. इसमें कुछ प्रमुख शब्द हैं जो इसका जो इसके नेचर को प्रदर्शित करते हैं, जो है sovereign मतलब प्रभुत्व संपन्न, सोशलिस्ट, सोशलिस्ट और सेकुलर तो बाद में अमेंडमेंट से ऐड किए गए, सोशलिस्ट मतलब समाजवादी, सेकुलर पंथनिरपेक्ष, डेमोक्रेटिक यानी कि लोकतंत्रात्मक और रिपब्लिक. तो लेकिन ये तो खैर शब्द हैं ही, इसमें जो चार इंपॉर्टेंट शब्द और हैं इस कॉन्स्टिट्यूशन में, जस्टिस, लिबर्टी, इक्वेलिटी एंड फ्रेटर्निटी. तो दीज वर्ड्स एस्टेब्लिश ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. द लास्ट वर्ड ऑफ प्रीएम्बल इज 26 डे ऑफ नवंबर 1949. इसमें लिखा है कि दिस 26 डे ऑफ नवंबर 1949 do hereby adopt, enact and give to ourselves this constitution. That's why, as V.C. Saab said, we celebrate Constitution Day on this date. Preamble informs about not only introductory statement and guide, but also about source, nature and objective. Now let us understand a few important words of preamble, which are basic principles. Sovereign means India is an independent country. It can manage its internal affairs, not powers, no external power can interfere in internal matters of India. The starting words of preamble of the constitution emphasizes ultimate authority of the constitution of India. The preamble proclaims the solemn resolution of people to constitute India into a sovereign republic. It was the will of the Indian citizen. Bharatiya logon ki ye ichha thi, jo ki constitution dwara astitv mein aayi. Jo populous word hai sovereignty, implies all powers of government agencies arises from the will of citizens of India. Jitni samvidhanik aur shaktiyan hain government ki, ye Indian citizens ke kuch kehne Indian citizens ke ichcha pe nirbhar karti hain, aur wo ichcha hain jo ki Bharatiya samvidhan mein hai. And citizens have ultimate right to determine in those hands, these powers should remain from time to time through elections. Moreover, these representatives which are selected for the government are answerable to legislature and through it to citizens. Ek shak utpann kiya jata hai ki India mein itni berozgari hai, itni garibi hai, इतने कम पढ़े लिखे लोग हैं, कुछ जंगलों में रहते हैं, कुछ इधर हैं, कुछ उधर हैं, उनको संविधान क्या समझ में आएगा. और वो अगर उनको वोट का पावर दिया जाए, वन मैन वन वोट जैसा चल रहा है, तो क्या वो कर पाएंगे. ठीक है, कुछ हद तक हो सकता है, लेकिन वी फाउंड बाय प्रैक्टिस कि जो 15 जनरल इलेक्शन हो चुके हैं मेरे ख्याल से अब तक, दिस इंडिपेंडेंट इंडिया हैज प्रूव्ड दैट इन स्पाइट ऑफ पॉवर्टी, कास्ट,
widespread illiteracy and difficulties in communication. We have been successful in electing most of the right persons for the parliament to represent us. Example हम लिख दे रहे हैं. ये सबसे गरीब राज्यों में उड़ीसा है, ओडिशा. यहाँ पे सबसे ज्यादा जंगल है, सबसे ज्यादा जंगल के लोग हैं. ऐसी जगहें अब भी हैं कि जहां पे बिजली नहीं पहुंचती है. आवाज पहुंच रही है? हेलो हेलो. जी सर, बिल्कुल सही आवाज आ रही है. बिल्कुल कि वहां पे अब भी गवर्नमेंट का जो भी हो, लेकिन अब भी बिजली नहीं पहुंचती है, सड़कें नहीं है, जंगल है. तो वहां पे अभी जो पिछले इलेक्शन हुए थे, तो दो मुख्य पार्टियां वहां के लिए, ये बीजेपी रूलिंग पार्टी और बीजेपी बीजू जनता दल, इन्होंने दोनों लड़ी. एक लोकल वो था दल, राज्य का बीजू जनता दल, और एक था राष्ट्रीय स्तर का. आश्चर्यजनक रूप से, जो कि सारी दुनिया हैरान रही जिसने ध्यान से इस पे विचार किया, कि उन लोगों ने केंद्र के लिए राष्ट्रीय स्तर की पार्टी बीजेपी को बहुमत से जिताया, और अपने राज्य के लिए ये पाया कि हमारे अपने लोग जो कि यहाँ की समस्या को ज्यादा अच्छी तरह समझ सकते हैं, उनको बहुमत दिया. तो राज्य की असेंबली में बीजू जनता दल बहुमत से रही, और केंद्र के लिए जो चुनाव के निर्णय आए उसमें राष्ट्रीय पार्टियां, उनको बहुमत रहा. तो ये आश्चर्यजनक रूप से है. कोई अगर दिखता है कि कम पढ़ा लिखा है या इलिटरेट है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो बेवकूफ है. संभावना तो कहीं भी हो सकती है, पढ़े लिखे भी हो सकते हैं, लेकिन समझदारी हर स्तर पे हो सकती है. ये पहला शब्द था सॉवरेन. दूसरा शब्द था सोशलिस्ट. ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं था, 42nd अमेंडमेंट से ऐड हुआ. व्यक्तिगत रूप से मैं कहूं तो इस शब्द पर मुझे आपत्ति रही है, पर चूंकि सुप्रीम कोर्ट ने इसको सही कह दिया, इसलिए औपचारिक रूप से हम इसे मानते हैं. आपत्ति क्यों रही है? सारी दुनिया में सोशलिस्ट वर्ड जो है, जनरली रिलेटेड टू कम्युनिस्ट थ्योरी, विच मीन्स दैट गवर्नमेंट शैल कंट्रोल ओवर ऑल मीन्स ऑफ प्रोडक्शन. ये जनरल मीनिंग एक्सेप्टेबल है. जो कम्युनिस्टिक या सोशलिस्टिक थ्योरी है, मे दैट बी लेनिन, स्टालिन, माओ ज़ेडुंग एंड देयर आफ्टर इन कम्युनिस्ट कंट्रीज. ये लोग जिस ढंग से काम किए सारी दुनिया ने देखा, जिसने इनका विरोध किया, इवन लेनिन के जमाने भी हजारों लोगों को जो डिसएग्री किए उनको एलिमिनेट कर दिया, न्यूट्रलाइज कर दिया. तो जनरल अर्थ बोल लिया जाता है. तो इस शब्द आने से चूंकि भ्रम की संभावना हो सकती थी, इसलिए केवल इतना ही मेरा अपना इस पे आपत्ति थी, अन्यथा नहीं. सोशलिस्ट वर्ड इज अ गुड वर्ड, लेकिन चूंकि सुप्रीम कोर्ट ने इसको कंफर्म कर दिया, तो मानना तो है ही. अदरवाइज भी ये शब्द उतना बुरा नहीं है जितना कि इसका व्यवहारिक अर्थ बुरा हो चुका है. दिस सोशलिस्ट means it relates to establishing welfare state, means eradication of poverty, ignorance, inequality of opportunities from society. Therefore, technically, this word is not correct, in spite of my slight objection. There is another word, third word, important word is secular. This was also not in original constitution. This word was instituted by 42nd Constitutional Amendment Act 1976. I also had my own personal
disagreement with this vote. First reason, it was not considered at the time of inserting this act that this vote was discussed in Constituent Assembly when preamble was discussed. Many speakers, I think Dr. Ambedkar also shared, he was also of the view that this word should not be there. And thereafter, they all agreed not to add this word in preamble. But it was inserted, all right. Actually, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया जो कहा जाता है वो यही तो है, सबके लिए सब कुछ सही होना चाहिए, सबके लिए हर चीज होनी चाहिए। तो सेक्युलर वर्ड तो मुख्य रूप से यही था, लेकिन आप लोग देखे होंगे कि समय के साथ इसका अर्थ कैसा बिगड़ता जाता है। शायद यही सोच के संविधान सभा ने शुरू में इसको ऐड नहीं किया था, क्योंकि बाद में अमेंडमेंट द्वारा इसको पार्लियामेंट ने ऐड किया एक्टिंग एज संविधान सभा। तो ठीक है, किया तो इसको हम उस अर्थ में लेंगे जिसको लेके इंसर्ट किया गया, और औपचारिक रूप से हम अनौपचारिक रूप से जो भी हमारा व्यू रहा, औपचारिक रूप से हम इस शब्द को का विरोध नहीं कर सकते। फिर जब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया तो नहीं, this word has been used in positive way. Here, state shall not have any religion, but we can practice, profess, propagate religion, and also can manage own religious institution. These are also mentioned in fundamental rights also. Given fundamental rights were framed, and these words were added there. तो उस समय preamble में ये word secular नहीं था, फिर भी add किया गया। तो खैर ठीक है, otherwise positive way में ये word सही है। फिर next word is democracy. It means rule of people. और मुझे कोई objection नहीं है इन शब्दों पे। एक और शब्द है उसके बारे में बाद में बताएंगे। डेमोक्रेसी मीन्स रूल ऑफ द पीपल। डेमोक्रेसी मे बी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। इंडिया हैज इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी, दैट इज रूल थ्रू इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव। इन इंडिया रियल हेड ऑफ स्टेट इज ऑफ कोर्स प्राइम मिनिस्टर, बट फॉर्मल हेड इज प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। Both are elected people. Last word is important word of the preamble is republic. This word is opposite of monarchy. In India, head of state is elected. All persons having constitutional powers are elected persons, and this and not hereditary power is there in this regard. All constitutions are reflection of ideas and ideals of people who frame it. A careful study of Constitution of India shows a few basic principles. Bunyadi visheshtayein hain, popular sovereignty, jisko samvidhan ki sarvochitta keh sakte hain, fundamental rights, directive principles, cabinet government, secularism, socialism, federalism, judicial independence, etc. There may be a few more. Inme se kuch ka humne zikr kiya, democratic ka aur is sab ka, ek aaj ka aur discussion halka sa zikr kar de rahe hain. Fundamental rights, maulik adhikar, सभी नागरिकों के बुनियादी अधिकार मानव अधिकार के रूप में परिभाषित किए जा सकते हैं। ये वे अधिकार हैं जो कि किसी भी सामान्य स्थिति में सरकार द्वारा सीमित नहीं किए जा सकते हैं, और जिन अधिकारों की सुरक्षा का प्रहरी न्यायालय है।
ये अधिकार सभी भारतीय नागरिकों को सिटीजन्स को स्वतंत्रता प्रदान करते हैं और जिससे कि सभी भारत के लोग भारतीय नागरिक के रूप में शांति के साथ जीवन यापन समान रूप से कर सकते हैं। मूल अधिकारों से संबंधित जो अधिकार पार्ट 3 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में किए गए हैं वो यही है और आधुनिक लोकतंत्रात्मक विचारों का जो की जो प्रकृति है उसी के अनुकूल है। भारतीय संविधान की जब रचना की जा रही थी तब ये इन अधिकारों की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि पहले से तैयार थी, उनसे प्रेरणा लेके दुनिया भर के संविधान निर्माताओं से बात करके संविधानों का अध्ययन करके मूल अधिकारों को संविधान में समाविष्ट किया गया। हाँ, भारतीय संविधान में मूल अधिकारों की कोई परिभाषा नहीं दी गई है और शायद उसका कारण यह है कि इस बात का प्रयास किया गया है कि वे अधिकार इतने स्पष्ट हों कि इनका इनमें कोई भ्रम की स्थिति न हो। ये जो फंडामेंटल राइट्स हैं, सरकार को व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अतिक्रमण करने से रोकने के लिए, नागरिकों को अधिकारों को समाज द्वारा अतिक्रमण से रक्षा करने के लिए उत्तरदायित्व राज पर डालते हैं। ये मुख्य रूप से सबको मालूम है कि ओरिजिनली 7 तरह के अधिकार थे, बाद में एक संपत्ति का अधिकार हटा दिया गया 1978 में क्योंकि उसके कारण काफी असुविधा हो रही थी गवर्नेंस में, विशेष रूप से वेलफेयर स्टेट के कार्यकलाप में। और इसके अलावा बाकी सभी संपत्ति के अधिकार के अलावा बाकी सभी अधिकारों को मौलिक अधिकार के रूप में ये रिकॉग्निशन दी गई, जैसे कि समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धर्म संस्कृति का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। ये तो सबसे इम्पोर्टेंट है ही क्योंकि कोई भी आपका मूलभूत अधिकार प्रभावित होता है तो आप हाईकोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 226 या आर्टिकल 32 के अंतर्गत जैसा भी मामला हो अप्रोच कर सकते हैं। ये जो मौलिक अधिकार है, फंडामेंटल राइट्स, इनको विजिटिंग कार्ड ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है। दीज आर ऑल्सो सेड एज रिपोर्ट कार्ड ऑफ डेमोक्रेसी। इसमें इस बात की व्यवस्था की गई है कि राज्य द्वारा सिटीजन्स का, नागरिकों की अधिकारों को किसी भी प्रकार से, विशेष परिस्थितियों को छोड़कर जाए, जिसके लिए अलग से प्रावधान बनाए गए हैं, सुरक्षा दी जाए। इवन द कंप्लीट ओवरटेकिंग बाय एनी मेजॉरिटी गवर्नमेंट इन डेमोक्रेसी इज बिगेस्ट थ्रेट विच शुड बी स्ट्रॉन्गेस्ट गार्डेड अगेंस्ट। तो इंक्रोचमेंट एफर्ट ऑफ गवर्नमेंट ओवर फंडामेंटल राइट्स, इसके लिए प्रोविजंस किए गए हैं, सेफ गार्ड बनाए गए हैं, डिविजन ऑफ पावर ऑफ स्टेट एंड सेंटर, इन सब के प्रोविजन बनाए गए हैं। ये प्रोविजन बनाए गए हैं कि कुछ अधिकार सेपरेट एजेंसीज को हो जाए ताकि किसी भी एक संस्था को अनलिमिटेड पावर न मिले। और ये भी सुनिश्चित रहे कि एंजॉयमेंट ऑफ सच राइट डज नॉट डिपेंड ऑन विल ऑफ एनी मेजॉरिटी और माइनॉरिटी, सबके लिए ये समान रहे। हाउएवर, ये फंडामेंटल राइट्स हैं, दीज आर नॉट एब्सोल्यूट। दीज कैन नॉट ओवरराइड नेशनल सिक्योरिटी और जनरल वेलफेयर। देर आर स्पेसिफिक प्रोविजंस इन कॉन्स्टिट्यूशन की दोज हू सीक एंजॉय
right may also realize that obligations accompanying them are there. जिससे कि मान लीजिए कि आपको कोई अधिकार है बोलने का, तो इसका अर्थ ये नहीं है कि आप राज्य के विरुद्ध बोल के, जो राज्य जिसकी या देश के विरुद्ध बोल के उसको कोई क्षति पहुंचा सके। आपको कोई भी व्यापार करने का, कहीं पे भी रहने का अधिकार है, तो इसका अर्थ ये नहीं है कि आप सेंसिटिव एरियाज में जो कि किसी के लिए भी नुकसानदेह हो या देश के लिए नुकसानदेह हो वहां चले जाएं, या व्यापार का अधिकार हो तो आप ड्रग पेडलिंग करते रह जाएं। है एक कुछ मुख्य बात अपने संविधान में है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स ऑफ स्टेट पॉलिसी। ये तो खैर सबको मालूम है कि इसलिए बनाए गए हैं कि भविष्य में राज्य को, स्टेट को क्या करना है देश में। सारी बातें एक साथ नहीं हो सकती कि फाइनेंशियल इकोनॉमिक कंस्ट्रेंट्स थे और बातें थी तो इसके लिए, और ये शासन के लिए मौलिक दिशा निर्देश हैं जो कि राज्य से अपेक्षा की जाती है कि वो लागू करेगा। मौलिक कर्तव्य शुरू में नहीं थे, ये भी बाद में ऐड किए गए हैं। हाँ, फंडामेंटल राइट्स और डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स ऑफ स्टेट पॉलिसी, ये भी बाहर के कॉन्स्टिट्यूशन से डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स ऑफ स्टेट पॉलिसी लिए गए हैं। ये डायरेक्टिव प्रिंसिपल तो आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से भी प्रभावित है। इनका उद्देश्य वही है जो कि प्रीएम्बल में लिखा है, टू अचीव गोल ऑफ जस्टिस सोशल इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ अचीविंग दीज गोल्स आर ऑन फंडामेंटल राइट्स एज वेल एज ऑन डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स ऑफ स्टेट पॉलिसी। फंडामेंटल राइट्स नेगेटिव राइट्स हैं कि क्या नहीं करना चाहिए, डायरेक्टिव प्रिंसिपल पॉजिटिव राइट्स हैं कि इनको पाने के लिए क्या करना चाहिए। फंडामेंटल राइट्स पॉलिटिकल पर्सनल नेचर के हैं, जबकि डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स जो हैं सोशल इकोनॉमिक नेचर के हैं। फंडामेंटल राइट्स जस्टिफिएबल राइट्स हैं, अगर वायलेशन हो तो आप कोर्ट में अप्रोच करके रेमेडी पा सकते हैं, पर डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स आर नॉट। मेरे ख्याल से हमने काफी बातें बता दी हैं, क्योंकि बाकी तो डॉक्टर राय है बताने के लिए ही। अंत में कुछ बातें कि संविधान की मदद से देश सुचारू रूप से चल रहा है और चलता है। सरकार को भी अपेक्षा की जाती है कि संविधान के अनुरूप ही कार्य करें, जो फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसी के अनुरूप ये कार्य किए जाए। हर व्यवस्था संविधान के अनुरूप हो, यह कार्य और कर्तव्य ऐसा सुनिश्चित करने का न्यायालयों को दिया गया है। जब आप अपने अधिकारों को जान सकेंगे, अपने संविधान को जान सकेंगे, तभी अपने अधिकारों की रक्षा कर सकेंगे। इन द एंड आई विल से कि आई हैव ऑलवेज बीन ऑफ द व्यू दैट प्रीएम्बल इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट स्टेटमेंट ऑफ आवर कॉन्स्टिट्यूशन। व्हेन द मैटर ऑफ इंटरप्रिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन और एनी स्टेट्यूट इज देयर, सो आई ऑलवेज रिकमेंड students, legal practitioners, even my colleagues and judges to learn by heart whole of the preamble. Sanskrit jaise kathin shabd hote hain Sanskrit mein kuch, lekin preamble mein Hindi aur English dono mein hai, usme koi aisa shabd nahi hai jiska ki arth aapko na malum ho. To agar aap achhi tarah samajh lenge to un shabdon ka bhavarth bhi samajh mein aa jayega. To main students ko vishesh roop se जो पढ़ रहे हो और जो कॉम्पिटिशन्स की तैयारी कर रहे हो या कॉन्स्टिट्यूशनल किसी एक्ट के इंटरप्रिटेशन में इंटरेस्टेड हो, उनसे कहेंगे कि प्रीएम्बल को, ये जो प्रस्ताविका या प्रस्तावना को बिल्कुल गायत्री मंत्र की तरह आप रट लें, विच विल हेल्प देम टू अंडरस्टैंड एंड इंटरप्रेट द कॉन्स्टिट्यूशन। मेरे ख्याल से हमने काफी समय ले लिया, इसके लिए देने के लिए हम धन्यवाद देते हैं। नमस्कार।
नहीं सर, बिल्कुल बिल्कुल समय पे हैं सर। इतनी रोचक जानकारी को इतने सरल तरीके से साझा करने के लिए धन्यवाद। और प्रीएम्बल का जो सही मायना आपने दिखाया, टू गो बिफोर, वो भी हम सभी श्रोताओं को हमेशा याद रहेगा। मौलिक अधिकार एवं मौलिक कर्तव्य के बीच का जो कन्फ्यूजन सर आपने इतनी सरलता से दूर किया है, उसके लिए भी धन्यवाद और थैंक यू सो मच ऑन द होल। नाउ द नेक्स्ट इज शेड्यूल एज द एड्रेस बाय गेस्ट ऑफ ऑनर, बट अनफॉर्चुनेटली ही इज नॉट विथ अस, सो लेट्स मूव वन स्टेप फर्दर टू आवर नेक्स्ट ऑनरेबल स्पीकर प्रोफेसर अशोक कुमार राय सर। आई वुड लाइक टू शेयर सम वर्ड्स अबाउट सर, लाइक ही हैज कंप्लीटेड हिज बीए इन फर्स्ट क्लास फ्रॉम गोरखपुर यूनिवर्सिटी, गोल्ड मेडल इन एलएलबी एंड डॉक्टर आरआरई गोल्ड मेडल फ्रॉम गोरखपुर यूनिवर्सिटी, एलएलएम इन फर्स्ट क्लास फ्रॉम काशी हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी, एंड पीएचडी फ्रॉम डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी। नाउ ही इज वर्किंग एज एसोसिएट प्रोफेसर इन डिपार्टमेंट ऑफ लॉ इन साकेत महाविद्यालय अयोध्या। He is the Dean Law and also the Law Officer of Dr. Ram Manohar Lohia Awadh University. More than the 30 national and international publications, Sir is now here with all of us for sharing his wisdom on the subject like fundamental principle of Indian Constitution. A very welcome to you, Sir. Thank you, Swami Ji. Sir. सबसे पहले मैं वेबिनार में जुड़े हुए सभी प्रतिभागियों को संविधान दिवस की बधाई और शुभकामनाएं देता हूं। आदरणीय कुलपति जी के निर्देशानुसार यह कार्यक्रम सुबह भी संत कबीर सभागार में हुआ था और इस समय एक वेबिनार के माध्यम से हम लोग चर्चा कर रहे हैं। अभी जस्टिस पी के श्रीवास्तव साहब ने एक बड़ी अच्छी बात कही कि प्रीएम्बल गायत्री मंत्र है। बिल्कुल ही वो गायत्री मंत्र है, मेरा भी यही मानना है। और संयोग से हम लोग एक ही मात्र संस्था से पढ़े हुए हैं, इसलिए सर को नमस्कार। शायद हमारे गुरु वे ही लोग रहे होंगे जो सर के गुरु रहे होंगे। जी सर, मेरे आदर्श हैं वो प्रोफेसर अनिरुद्ध प्रसाद, प्रोफेसर ओपी तिवारी साहब। जी सर, आज मुलाकात हो गई, बहुत अच्छा लगा। सर ने जहां से छोड़ा है वहीं से मैं प्रारंभ करूंगा, क्योंकि मेरा दायित्व आज थोड़ा बढ़ जाता है। हमारे अग्रज प्रोफेसर राकेश सिंह जी, उनकी माता का निधन हो गया रात में, उन्होंने सुबह फोन करके बताया कि मैं शामिल नहीं हो पाऊंगा, प्रतिभाग नहीं कर पाऊंगा, थोड़ी मेरी जिम्मेदारी बढ़ जाती। प्रारंभ में मैं अपने पवित्र भारतीय संविधान को बाइबिल की तरह मानता हूं, गीता की तरह मानता हूं और कुरान की तरह भी। इसे मेरा जो अपना ओपिनियन है वैसा मानता हूं। यह भारत की जीवन धारा है। भारत का संविधान स्वतंत्रता, जागृत और क्रांति का प्रतीक है। स्वतंत्रता का प्रतीक यह इसलिए है क्योंकि इसी के माध्यम से भारत की जनता ने पूर्ण प्रभुता प्राप्त की है। जागृत का प्रतीक यह इसलिए है क्योंकि यह सदैव हमारे उन संघर्षों और बलिदानों की याद दिलाता हुआ हमें अपनी स्वतंत्रता को अक्षुण्ण बनाए रखने का सत प्रेरण करता है, जिसको हमारे महान देशवासियों ने ब्रिटिश शासन के विरुद्ध किया और झेला था। क्रांति का प्रतीक यह इसलिए है
क्योंकि हमारी स्वतंत्रता हमें क्रांति के परिणाम स्वरूप प्राप्त नहीं हुई, किसी दया और दान के परिणाम स्वरूप प्राप्त नहीं हुई थी, इसे हमने क्रांति के माध्यम से लिया था। प्रथम विश्व युद्ध के बाद से ही भारतीय दृष्टिपटल पर दो समानांतर क्रांतियां राष्ट्रीय और सामाजिक समानांतर रूप से चल रही थी। हमारे स्वतंत्रता आंदोलन की प्रमुख विशेषता यह थी कि वह न केवल भारतवर्ष को स्वतंत्र कराना चाहता था, अपितु भारतीय समाज का निर्माण सामाजिक क्रांति या सामाजिक न्याय के गतिशीलता के अनुरूप करना चाहता था। स्वतंत्रता अपने आप में कोई लक्ष्य नहीं था, लक्ष्य प्राप्ति का एक साधन था। लक्ष्य तो था स्वतंत्र भारत और सामाजिक न्याय के सिद्धांतों के अनुरूप भारतीय समाज का पुनर्निर्माण, सोशल रिकंस्ट्रक्शन, जिसमें भूखे हुए लोगों को भोजन मिल सके और नंगों को वस्त्र प्राप्त हो सके। ऐसा समाज जिसमें सभी भारतीयों को अपनी क्षमता के अनुसार अपने व्यक्तित्व को विकसित करने का अवसर प्राप्त हो सके। डॉक्टर राधाकृष्णन ने भारतवर्ष को एक सामाजिक क्रांति की आवश्यकता बताया था। ऐसी क्रांति जो न केवल सामान्य जन की मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति करेगी, अपितु उससे भी अधिक जो भारतीय समाज के ढांचे में मौलिक परिवर्तन ले आए। संविधान सभा के सामने एक महत्वपूर्ण कार्य यह था कि वह ऐसे संविधान का निर्माण करें जो सामाजिक न्याय की आवश्यकताओं की पूर्ति कर सके। पंडित नेहरू ने संविधान सभा को यह चेतावनी दी थी कि अगर हम सामाजिक न्याय की समस्या का निदान नहीं ढूंढ सकते तो हमारा यह कागजी संविधान निरर्थक एवं उद्देश्यहीन हो जाएगा। अगर भारत नीचे गिरता है तो हम सभी गिरेंगे, अगर भारत फलता फूलता है तो हम सभी फलेंगे, अगर भारत जीवित रहता है तो हम सभी जीवित रहेंगे। अतः संविधान सभा ने सामाजिक न्याय को ध्यान में रखकर जो बहुत ही महत्वपूर्ण लक्ष्य था संविधान बनाया। सामाजिक न्याय का वास्तविक उद्देश्य है सर्वोदय, सबकी उन्नति। सर्वोदय या सामाजिक न्याय कई कारकों का समुच्चय है, जैसे सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक, सांस्कृतिक, वैचारिक या बौद्धिक, शैक्षणिक एवं आध्यात्मिक। सामाजिक न्याय का जीवन दर्शन है कुछ अमीर लोगों को, जिनके हाथों में राष्ट्र की संपत्ति का बहुत बड़ा भाग केंद्रित हो गया है, थोड़ा नीचे ले आना और करोड़ों भूखे अधभूखे लोगों को ऊपर उठाना। अब हम भारतीय संविधान के कुछ फंडामेंटल प्रिंसिपल्स के बारे में चर्चा करेंगे। सर ने कुछ प्रिंसिपल की बात की है, हम थोड़ा उससे हट के, क्योंकि जो शेष बचा हुआ है उसके बारे में हम चर्चा करना चाहते हैं। उसमें सबसे पहला है रूल ऑफ लॉ, विधि शासन। वैसे तो विधि शासन इंग्लैंड के संविधान के मूल सिद्धांतों में से एक सिद्धांत है। इस सिद्धांत को संयुक्त राज्य अमेरिका और भारत के संविधानों में भी स्वीकार किया गया है। इस अवधारणा के जनक सर एडवर्ड कोक, जो जेम्स प्रथम के शासनकाल में चीफ जस्टिस हुआ करते थे, उन्होंने राजा के विरुद्ध संग्राम में इस बात को सफलतापूर्वक बनाए रखा कि राजा को ईश्वर और विधि के अधीन होना चाहिए, और इस प्रकार उन्होंने कार्यपालिका के विरुद्ध विधि की सर्वोच्चता को स्थापित किया। ऐसा करने में इनके सिद्धांत को प्रोफेसर एवी डालसी ने अपनी सुप्रसिद्ध पुस्तक द लॉ एंड द कॉन्स्टिट्यूशन, जो 1885 में प्रकाशित हुई थी, उसमें उन्होंने स्पष्ट किया विधि की सर्वोच्चता, विधि के समक्ष समता और विधिक भावना की प्रबलता। विधि का शासन विधि के सर्वोपरिता का द्योतक है। इस संकल्पना का प्रयोग व्यक्ति के शासन से भिन्न स्थिति का वर्णन करने के लिए किया जाता है। विधि शासन या विधि समान रूप से सभी पर लागू होती है। स्वतंत्र न्यायपालिका की स्थापना कर व्यक्तियों के अधिकारों एवं कर्तव्यों के बीच संतुलन कायम करना विधि के शासन का कार्य है। एक केस का यहां मैं जिक्र करना चाहूंगा, 1987
सांबा मूर्ति वर्सेस आंध्र प्रदेश राज्य के मामले में उच्चतम न्यायालय ने निर्णय दिया कि न्यायिक निर्णय को राज्य द्वारा रद्द किए जाने की शक्ति प्रदान करना विधि के शासन का अतिक्रमण है। विधि के शासन के लिए पूर्व स्थित विधि का होना आवश्यक है जिसे कोई प्राधिकारी लागू करता हो। इंदिरा नेहरू गांधी वर्सेस राज नारायण के मामले में संविधान के 39वें संशोधन द्वारा अनुच्छेद 329 के माध्यम से उच्च न्यायालय के निर्णय को शून्य घोषित कर देना विधि के शासन के विरुद्ध माना गया। जस्टिस खन्ना ने विधि के शासन के लिए सामान्य पूर्व परिचित सिद्धांतों या नियमों के आधार पर निर्णय की पूर्व अनुमानता को आवश्यक माना। दूसरा जो बेसिक प्रिंसिपल है वो न्यायिक पुनर्वलोकन है। न्यायिक पुनर्वलोकन की संकल्पना न्यायालयों को वह शक्ति प्रदान करती है जिसका प्रयोग कर वे किसी भी विधायी अथवा कार्यपालिकीय कृत्य को अविधि मान्य घोषित कर सकते हैं। यह संकल्पना भारतीय संविधान के विभिन्न अनुच्छेदों जैसे 13 क्लास 1, 13 क्लास 2, 245, 254 एंड 32, 226 के प्राविधानों से अपकर्षित की गई है। न्यायालय से न्यायिक पुनर्वलोकन की शक्ति को छीनने का प्रत्येक प्रयास असंवैधानिक घोषित किया गया है। किसी विधि की विधि मान्यता का अंतिम निर्णायक उच्चतम न्यायालय ही है, अन्य कोई दूसरा प्राधिकारी नहीं है। इस मूल संकल्पना को अपवर्जित करने वाले प्रत्येक संवैधानिक संशोधनों को अवैध घोषित किया गया है। तीसरा जो फंडामेंटल प्रिंसिपल है वह जुडिशियल सेपरेशन की बात करता है, शक्ति पृथककरण के सिद्धांत की बात करता है। संविधान के अंतर्गत विधायी कार्यपालिका एवं न्यायिक कृत्यों के विशद विवरण और पृथक उपबंधों के आधार पर शक्ति पृथककरण की संकल्पना अपकर्षित की गई है। शक्ति पृथककरण एक लचीली संकल्पना है। राम जवाया कपूर वर्सेस पंजाब राज्य में शक्ति पृथककरण की दलील पर कार्यपालिका द्वारा स्वतः के निर्णय पर आधारित व्यवसाय के कृत्यों को अवैध घोषित करने से इनकार कर दिया गया और उच्चतम न्यायालय ने निर्णय दिया कि यह संकल्पना आत्यंतिक रूप में लागू नहीं है क्योंकि केवल कार्यपालिका शक्ति कार्यपालिका में निहित की गई है। अनुच्छेद 53 क्लास 1, अनुच्छेद 154 क्लास 1 और विधायी तथा न्यायिक शक्तियों को अस्पष्टतः विधायिका और न्यायपालिका में निहित नहीं किया गया है, परंतु इंदिरा नेहरू गांधी वर्सेस राज नारायण के ऐतिहासिक मामले में इसे संविधान का आवश्यक अंग बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट मानकर केशवन भारती के निर्णय में घोषित मूल संरचना के तत्व के रूप में लागू कर अनुच्छेद 329 को अवैध घोषित कर दिया गया। इसके बाद जो बेसिक प्रिंसिपल है वह नैसर्गिक न्याय का सिद्धांत है। इसे भी हमारे संविधान में भारतीय संविधान में यथासंभव कई अनुच्छेदों के माध्यम से शामिल करने का प्रयास किया गया है। नैसर्गिक न्याय की परिभाषा मामले की परिस्थिति जांच की प्रकृति अभिकरण के नियम और उसके द्वारा विचारणीय विषय आदि के परिप्रेक्ष्य में ही की जा सकती है। इसकी परिभाषा का जो भी मानदंड अपनाया जाए उसमें यह अवश्य अपेक्षित होगा कि संबंधित व्यक्ति को सुनवाई का अवसर दिया जाना चाहिए। प्रोफेसर वेज का मत है कि प्रशासनिक विधि में नैसर्गिक न्याय एक सुपरिभाषित धारणा है जिसमें उचित प्रक्रिया के दो नियम सन्निहित हैं। पहला, कोई भी व्यक्ति अपने मामले में निर्णायक नहीं हो सकता और दूसरा, प्रत्येक व्यक्ति के बचाव पक्ष को हमेशा ऋजुता पूर्वक सुनना चाहिए। अर्थात नैसर्गिक न्याय का अभिप्राय ऐसी प्रक्रिया से है जिसमें निष्पक्षता और ऋजुता का निर्वाह होना आवश्यक है। भारत में भी नैसर्गिक न्याय के सिद्धांतों को संविधान में महत्व दिया गया है। आर्टिकल 311 में नैसर्गिक न्याय के मूलभूत सिद्धांत सुनवाई का अधिकार का समावेश किया गया है। आर्टिकल 19 क्लास 2 से लेकर
आर्टिकल 19 क्लास 6 में रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन हेतु उपबंध किया गया है, जिसके अंतर्गत प्रक्रियात्मक निर्बंधन भी आता है। रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन के निर्धारण में न्यायालयों ने नैसर्गिक न्याय के सिद्धांतों का हवाला दिया है। युक्तियुक्त प्रक्रियात्मक निर्बंधन को न्यायालय द्वारा अमेरिका की ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ के आसपास ही बताया गया है। भारतीय संविधान के आर्टिकल 21 में ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ के प्रवेश से सारी ऋजुता फेयरनेस जो नैसर्गिक न्याय में निहित है अनुच्छेद 21 में देखी जा सकती है। यदि कोई व्यक्ति अपने प्राण और दैहिक स्वतंत्रता से वंचित किया जाता है, इसके अतिरिक्त अन्य क्षेत्रों में अनुच्छेद 14 जो नैसर्गिक न्याय के सिद्धांतों को सन्निविष्ट करता है, अनुच्छेद 14 की पहुंच में विभेदकारी वर्ग विधान ही नहीं है बल्कि मनमाना अथवा विभेदकारी राज्य कार्य भी है। नैसर्गिक न्याय के अतिक्रमण का परिणाम मनमानापन है, अतः नैसर्गिक न्याय का अतिक्रमण अनुच्छेद 14 के समता खंड का अतिक्रमण है। इस प्रकार नैसर्गिक न्याय के सिद्धांतों को संविधान में स्थापित किया गया है। इसके पश्चात जो फंडामेंटल प्रिंसिपल है वो पॉपुलर सॉवरेंटी है। पॉपुलर सॉवरेंटी के बारे में अभी सर ने भी डिस्कस किया था, थोड़ा मैं भी डिस्कस करना चाहता हूं। भारत के संविधान में संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न शक्तियां निहित करने के संबंध में कोई विशिष्ट उपबंध नहीं है। एक ही स्थान ऐसा है जहां से संप्रभुता की विद्यमानता तथा संविधान के स्रोत का सुनिश्चय किया जा सकता है और वह है प्रियम्बुल। हम भारत के लोग शब्द हमें अमेरिकी संविधान की उद्देशिका के आरंभिक शब्दों की याद दिलाते हैं, किंतु अमेरिकी संविधान की उद्देशिका हम संयुक्त राज्यों के लोग का उल्लेख करती है। इसके पहले के प्रारूप तथा इतिहास इस बात को अच्छी तरह स्पष्ट कर देते हैं कि अमेरिकी संविधान निर्माताओं ने अनेक 13 स्वतंत्र राज्यों के लोगों का उल्लेख किया था जो अपेक्षाकृत अधिक परिपूर्ण संघ चाहते थे। उन्होंने राष्ट्र के अखंड लोगों का उल्लेख नहीं किया। दूसरी तरफ भारत के संविधान की उद्देशिका में भारत संघ के राज्यों की लोगों की बात नहीं कही गई। अमेरिकी संविधान के विपरीत हमारे संविधान को राज्यों के अनुसमर्थन की कोई जरूरत नहीं है। यह कहकर कि हम भारत के लोग इस संविधान को स्वीकृत एडॉप्ट इनेक्ट और आत्मार्पित करते हैं, संविधान निर्माताओं ने इस बात की निष्ठा पूर्वक पुष्टि की है कि हम भारत के लोग एक हैं और हम विभिन्न राज्यों आदि के लोग नहीं हैं। संप्रभुता भारत के सभी लोगों की है, न कि अलग अलग राज्यों के लोगों की। और यह कि संविधान को राज्यों के लोगों द्वारा नहीं बल्कि भारत के सभी लोगों द्वारा अविभाज्य प्रभुत्व संपन्न इकाई के रूप में उनकी सामूहिक हैसियत में निर्मित तथा स्वीकृत किया गया है। इस बात पर जोर देने का प्रयास किया गया था कि हमारा राष्ट्र एक है, हमारा संविधान एक है तथा हमारी राज्य व्यवस्था भी एक ही है। ऐसी स्थिति में भारत में संघ तथा राज्यों के बीच शक्तियों के विभाजन के बावजूद इसमें संप्रभुता का कोई विभाजन नहीं है। आपात स्थितियों के दौरान संघ राष्ट्रीय हित में राज्यों के अधिकार क्षेत्र को लांघ सकता है। सामान्य स्थिति में के दौरान भी वह अनुच्छेद 249 के अधीन राज्य सूची में स्टेट लिस्ट में समाविष्ट विषयों पर कानून बनाकर राज्य के क्षेत्र का अतिक्रमण कर सकता है। हमारी राष्ट्रीय संप्रभुता अखंड तथा अविभाज्य है। कोई भी राज्य या राज्यों का समूह संविधान को रद्द नहीं कर सकता या संविधान द्वारा स्थापित यूनियन से संघ से बाहर नहीं जा सकता। इसके पश्चात जो बेसिक प्रिंसिपल्स है उसमें सेकुलर शब्द का भी मैं की व्याख्या करना चाहता हूं। पंथ निरपेक्षता राज्य के संदर्भ में प्रयुक्त एक संकल्पना है। धार्मिक मामलों में
राज्य की तटस्थता अपेक्षित है, राज्य का अपना कोई मजहब नहीं होगा और राज्य न तो कोई धर्म विशेष को प्रोत्साहन देगा और न ही किसी धर्म को हतोत्साहित करेगा। संविधान के विभिन्न अनुच्छेदों में धर्म के आधार पर विभेदीकरण को निषिद्ध किया गया है। इसीलिए जस्टिस खन्ना ने सेंट जेवियर कॉलेज के मामले में कहा था कि संविधान निर्माताओं ने पंथ निरपेक्ष राज्य के शब्दों का उल्लेख नहीं किया, परंतु विभिन्न प्राविधानों के अध्ययन से कोई संदेह नहीं रह जाता है कि वे पंथ निरपेक्ष राज्य ही स्थापित करना चाहते थे। संविधान के 42वें संशोधन के द्वारा पंथ निरपेक्ष संकल्पना को अपने प्रियम्बुल में जोड़ दिया गया। फेमस केस केशवान भारती वर्सेस स्टेट ऑफ केरला के मामले में पंथ निरपेक्ष संकल्पना को संविधान की बेसिक स्ट्रक्चर या मूलभूत ढांचे के रूप में माना गया और बाद के एक फेमस केस एसआर बोमई वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया के मामले में पंथ निरपेक्षता के विरुद्ध कार्य करने के कारण उत्तर प्रदेश सरकार की बर्खास्तगी को उचित ठहराया गया था। परंतु पंथ निरपेक्ष संकल्पना की व्याख्या भारतीय परिवेश के अनुसार करने का प्रयास किया गया है और यह स्पष्ट किया गया है कि पंथ निरपेक्ष राज्य का तात्पर्य अधार्मिक इररिलीजियस राज्य से नहीं है। राष्ट्र के महान नेताओं के दाह संस्कार का प्रबंध करना लौकिक कार्य मानकर पंथ निरपेक्ष राज्य की संकल्पना के विपरीत नहीं माना गया है। इसी तरह सरकारी भवनों के शिलान्यास एवं उद्घाटन के समय धार्मिक अनुष्ठानों को पंथ निरपेक्षता से असंगत नहीं माना गया। ऐसे अवसरों पर नारियल फोड़ना, मंत्रोच्चारण करना और पूजा करना भारतीय संस्कृति का एक अंग माना गया है। एक अन्य फंडामेंटल प्रिंसिपल पर हम चर्चा करना चाहते हैं, वो है सोशलिज्म या समाजवाद। भारतीय संविधान में मिश्रित अर्थव्यवस्था को स्वीकार करते हुए समाजवादी संकल्पना को सार्थक बनाने का प्रयास किया गया है। एकादशी प्रधान वर्सेस ओडिशा राज्य के मामले में उच्चतम न्यायालय ने स्पष्ट किया कि समाजवाद सैद्धांतिक दृष्टिकोण से राष्ट्रीयकरण एवं राज्य के स्वामित्व का पोषक है। समाजवाद का औचित्य समाज कल्याण है। संविधान के 42वें संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा इसे शामिल किया गया था। इसके पश्चात हम थोड़ा सा परिसंघीय संरचना के बारे में जिक्र करना चाहते हैं। केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों के विभाजन से परिसंघ की संकल्पना अपकर्षित की गई है। इस संकल्पना के आधार पर केंद्र की शक्तियों के संकुचन की अनुमति नहीं दी गई, परंतु राज्यों के हितों को भी संरक्षित करने का प्रयास किया गया है। जहां सीधे राज्यों का हित अंतर्वलित हुआ है, राज्यों के हितों का संरक्षण किया गया है। परिसंघीय ढांचे को ध्यान में रखकर कंपनसेटरी टैक्स या प्रतिकारात्मक टैक्स की संकल्पना की खोज की गई तथा अवशिष्ट शक्ति को अपवादिक प्रयोग के रूप में स्वीकार्य माना गया। इसके पश्चात एक महत्वपूर्ण जुडिशियल इंडिपेंडेंस की बात सरने की थी, उसको थोड़ा हम अपने दृष्टिकोण से देखना चाहते हैं। संविधान में वर्णित विभिन्न प्राविधानों से न्यायिक स्वतंत्रता की संकल्पना अपकर्षित की गई है। जस्टिस भगवती, जस्टिस फजल अली ने न्यायिक स्वतंत्रता को संविधान की मूल संरचना की संज्ञा दी है। केस का नाम एसपी गुप्ता वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया था, परंतु उच्चतम न्यायालय ने भारत संघ बनाम सकल चंद सेठ और एसपी गुप्ता वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया के मामले में न्यायिक स्वतंत्रता की संकल्पना की दलील पर आर्टिकल 222 में स्थानांतरित न्यायाधीश की सहमति पढ़ने से इनकार कर दिया था। लेकिन बाद में सुप्रीम कोर्ट एडवोकेट्स ऑन रिकॉर्ड एसोसिएशन के मामले में स्थानांतरित न्यायाधीश की सहमति तो आवश्यक नहीं मानी गई, परंतु भारत के चीफ जस्टिस के दृष्टिकोण की प्रधानता आवश्यक की गई थी। निश्चित रूप से इससे जुडिशियल इंडिपेंडेंस एक बेहतर स्थिति में होगा और आज की तारीख में भी
यदि तीनों अंगों की चर्चा की जाए, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका की, तो वास्तव में अभी भी दोनों ही अंगों से बेहतर स्थिति में हमारी न्यायपालिका है। न्यायपालिका संवैधानिक प्रतिबद्धता के माध्यम से संवैधानिक प्रावधानों का विवेचन करती है और वो निरंतर यह प्रयास करती है कि संविधान के प्रावधानों का बेहतर निर्वचन हो, उसका उसके आदर्शों का निर्वचन हो, और जो संविधान निर्माताओं के ऑब्जेक्टिव्स थे, जो हमारे प्रियम्बल में लिखे हुए हैं, उनको निश्चित रूप से उनका पालन किया जाए। अब फ्रांसीसी क्रांति का भी हमारे देश के संविधान पर प्रभाव पड़ा है और वहां के तीन शब्द बड़े ही महत्वपूर्ण हैं, लिबर्टी, इक्वेलिटी और फ्रेटर्निटी। लिबर्टी शब्द लैटिन शब्द लिबर से निकला है और इसका जो शाब्दिक अर्थ होता है वो बंधन मुक्ति, दासता मुक्ति, कृषि दासता से मुक्त और लास्ट में निरंकुशता से भी मुक्त माना जाता है। उदार पश्चिमी परंपराओं की कल्पना के अनुसार तथा अहस्तक्षेप के सिद्धांतों के संदर्भ में स्वतंत्रता अधिकांश रूप में एक निगेटिव कॉन्सेप्ट हो जाता है, परंतु हमारे संविधान की उद्देशिका में स्वतंत्रता का अर्थ केवल नियंत्रण या आधिपत्य का अभाव ही नहीं है, यह विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता के अधिकार की सकारात्मक संकल्पना है। इसमें उन विभिन्न स्वतंत्रताओं का समावेश है जिन्होंने बाद में संविधान के मूल अधिकारों वाले भाग को में मूर्त रूप लिया तथा जिन्हें व्यक्ति और राष्ट्र के विकास के लिए आवश्यक समझा गया। वैसे ही समानता का जिक्र करना बेहतर होगा। फ्रांसीसी क्रांति के नेताओं का विश्वास था कि कानून की नजर में सभी व्यक्ति समान हैं। कानून चाहे किसी को बचाता है या सजा देता है, ऐसा उसे जन्म आदि के विभेद का इलाज किए बिना ही करना चाहिए। इसके अलावा सभी नागरिक केवल अपनी क्षमता, गुण और प्रतिभा के अनुसार सभी लोकपद, सम्मान और स्थान प्राप्त करने के लिए समान रूप से प्राप्त हैं। लास्ट है बंधुता, फ्रेटर्निटी। न्याय, स्वतंत्रता और समानता के आदर्श तभी तक प्रासंगिक तथा सार्थक होते हैं जब तक वे भाईचारे की, भारतीय बंधुत्व की, एक ही भारत माता के सपूत होने की सर्वसाझी भावना को बढ़ावा देते हैं और इसमें जातीय, भाषाई, धार्मिक और अन्य अनेक प्रकार की विविधताएं आड़े नहीं आती। सर्व सामान्य नागरिकता से संबंधित उपबंधों का उद्देश्य भारतीय बंधुत्व की भावना को मजबूत करना तथा एक सुदृढ़ भारतीय भाईचारे का निर्माण करना है। सभी नागरिकों को बिना किसी भेदभाव के मूल अधिकारों की जो गारंटी दी गई है और सामाजिक तथा आर्थिक समानता का लक्ष्य प्राप्त करने के लिए जो निदेशक सिद्धांत जूरल पास्टुलेट्स बनाए गए हैं, उनका उद्देश्य भी बंधुता को बढ़ावा देना। इस संकल्पना को भारतीय संविधान के पार्ट 4A में विशिष्ट रूप से स्पष्ट किया गया है और उसमें नागरिकों के मूल कर्तव्य निर्धारित किए गए हैं। मूल अधिकार और मूल कर्तव्य दोनों एक दूसरे से अनुन्याश्रित हैं, एक के बिना दूसरे का महत्व नहीं होता। इसके अंतर्गत प्रत्येक नागरिक को अन्य बातों के साथ साथ यह कर्तव्य भी सौंपा गया है कि वे सभी धार्मिक, भाषाई, क्षेत्रीय या वर्गगत विविधताओं को लांघकर भारत के सभी लोगों में समरसता और सर्व सामान्य भाईचारे की तथा एक भारतीय परिवार से संबंध रखने की भावना को बढ़ावा दें। वास्तव में बंधुता की संकल्पना पंथ निरपेक्षता की संकल्पना से कहीं अधिक व्यापक है। यह धर्म तथा राजनीति के पृथककरण, धर्म की स्वतंत्रता, सभी धर्मों के प्रति समान आदर आदि से कहीं आगे है। सामान्य रूप से भारतीय संविधान को एक सामाजिक दस्तावेज कहा जा सकता है जिसके अधिकांश प्रावधान सामाजिक न्याय की अवधारणा को आगे बढ़ाने के। सामाजिक न्याय का बीजकोष, कोर संविधान की उद्देशिका या भूमिका है।
मौलिक अधिकारों एवं राज्य के निदेशक तत्वों में पाया जाता है। इन्हें भारतीय संविधान की अंतरात्मा, इसकी व्यवस्था सामाजिक न्याय के लक्ष्य की प्राप्ति के लिए किया गया है। सामाजिक न्याय के सिद्धांतों का मुखर प्रतिपादन हम राज्य के निदेशक तत्वों में पाते हैं। राज्य के निदेशक तत्वों का समावेश हम संविधान के भाग चार में पाते हैं और भाग चार के प्रावधान भारत में एक नई आर्थिक एवं सामाजिक व्यवस्था सुनिश्चित करने के लिए रखे गए हैं। सामाजिक न्याय की मूल का मूल सिद्धांत हम अनुच्छेद 38 में पाते हैं, जो राज्यों को यह निर्देश देती है कि वह लोगों के कल्याण के लिए कार्य करें और एक ऐसी नई सामाजिक व्यवस्था का निर्माण करें जिसमें राष्ट्रीय जीवन के सभी क्षेत्रों में, चाहे वह सामाजिक हो, आर्थिक हो या राजनैतिक हो, न्याय सुलभ कराया जा सके। नई सामाजिक व्यवस्था के लिए भाग चार राज्यों को यह निर्देश देता है कि उन्हें क्या क्या करना चाहिए। अपनी नीतियों से उन्हें सभी लोगों के लिए जीवन यापन के लिए उपयुक्त साधन प्रदान करने चाहिए। भौतिक साधनों के स्वामित्व एवं नियंत्रण का विभाजन इस प्रकार होना चाहिए कि लोगों की अधिक से अधिक भलाई होनी चाहिए। संविधान में सामाजिक न्याय संबंधी प्रावधानों को क्रियान्वित करने के लिए समय समय पर कदम उठाए गए हैं। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद तमाम राज्यों में जमींदारी का उन्मूलन किया गया, उन्हें न्यायालयों में चुनौती भी दी गई। कई उच्च न्यायालयों ने जमींदारी उन्मूलन संबंधी विधियों को असंवैधानिक, अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया। सर्वोच्च न्यायालय में अपीलें हुई, परंतु केंद्र सरकार कटिबद्ध थी जमींदारी उन्मूलन संबंधी विधियों की हर कीमत पर रक्षा की जानी चाहिए। फलतः प्रथम संविधान संशोधन 1951 में पारित किया गया और आर्टिकल 31A, आर्टिकल 31B संविधान में जोड़े गए तथा अनुसूची 9 में भी संविधान में जोड़ी गई। यूं तो संविधान में अनेक सारे संशोधन समय समय पर समय की आवश्यकताओं को देखते हुए किए गए, परंतु उनमें से कई ऐसे संशोधन हैं जिनका संबंध भारतीय समाज में आर्थिक सामाजिक परिवर्तनों से है। उसमें मुख्य रूप से पहला, चौथा, सातवां, 24वां, 26वां, 42वां और 44वां 42 अमेंडमेंट को तो मिनी कॉन्स्टिट्यूशन तक भी कहा गया है कई विद्वानों के द्वारा। उसमें आमूल चूल परिवर्तन भारतीय संविधान में किए गए, लेकिन वो इसलिए किया गया कि हम सामाजिक न्याय के लक्ष्यों को प्राप्त कर सके। इतना ही नहीं, सामाजिक न्याय के सिद्धांतों को आगे बढ़ाने के लिए हमारी केंद्र सरकार एवं राज्य सरकारों ने भी कई विधेयक पारित किए जिन्हें हम सामाजिक विधायन के रूप में, सोशल लेजिस्लेशन के रूप में जानते हैं। वो बहुत सारे अधिनियम हैं, जिसमें डाउरी प्रोहिबिशन एक्ट है, हिंदू मैरिज एक्ट है, सक्सेशन एक्ट है, मिनिमम वेजेस एक्ट है। ये भी भारतीय संविधान के भावनाओं के अनुरूप ही इनको भी किया गया। भारतीय न्यायपालिका ने भी सामाजिक न्याय की कल्पना को साकार करने की दिशा में महत्वपूर्ण निर्णय दिए हैं। यद्यपि यह सच है कि सर्वोच्च न्यायालय के तीन प्रमुख निर्णय सामाजिक न्याय को की धारणा को कहीं न कहीं प्रभावित करते हैं। उसमें पहला, गोलकनाथ वर्सेस स्टेट ऑफ पंजाब 1967 का, आरसी कूपर वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया, ये दो इस तरह के जजमेंट हुए हमारी सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, जिससे थोड़ा सा सोशल जस्टिस का जो सेंट्रल गवर्नमेंट का फार्मूला था वो थोड़ा सा प्रभावित हुआ। लेकिन बाद में केशवानंद भारती के ऐतिहासिक फैसले से थोड़ा सा इसको स्पेस देने का प्रयास किया गया। लास्ट में हम अपने भारतीय संविधान को या इसके बारे में कुछ एक्सपर्ट के द्वारा जो टिप्पणियां की गई हैं उस पर भी थोड़ा सा हम दृष्टिपात करना चाहते हैं, आप लोगों के मध्य शेयर करना चाहते हैं कि जितने भी लोग वेबिनार से जुड़े हुए हैं उनके मन में भारतीय संविधान की आलोचना करने वाले लोगों
के विरुद्ध जो भ्रम पैदा किए गए हैं उसको थोड़ा सा मिनिमाइज करने का प्रयास किया जाए। कई बार ऐसा कहा गया है कि भारत के संविधान में मौलिकता नहीं है और यह बारोड डॉक्यूमेंट है, पैच वर्क है, संसार के सभी ज्ञात संविधानों में से इसे एकत्रित कर लिया गया है। और यहां तक कि कई ने तो यह भी कह दिया कि भारतीय संविधान साहित्यिक चोरी है, एक नया शब्द आया हुआ है। मैं इनको सिरे से खारिज करता हूं। कुछ लोगों ने कह दिया कि वेस्टर्न चार्टर है ये, और यहां तक कि हमारे संविधान सभा के एक मेंबर थे के हनुमंत अय्या, उन्होंने कह दिया कि हम तो सितार अथवा वीणा का स्वर सुनने को तरसते थे, परंतु हमें तो केवल अंग्रेजी बैंड का संगीत ही मिला, यह भी बहुत उचित नहीं लगता। कईयों ने यहां तक कह दिया कि प्रारूप समिति के अध्यक्ष वी आर अंबेडकर साहब गांधीवाद और कांग्रेसी आदर्शों से अपने को अलग करते थे। इसको भी मैं स्वीकार नहीं करता, क्योंकि डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने इन आलोचनाओं के उत्तर में यह कहा कि संवैधानिक स्वरूप अथवा सिद्धांत किसी देश का कॉपीराइट नहीं है जिसे कोई अन्य देश प्रयोग ही न कर सकता हो, और पूर्णतया मौलिक संवैधानिक प्रलेख न तो संभव ही है और न ही वांछनीय है। उन्होंने यह भी कहा था कि 100 वर्ष से अधिक व्यतीत हो चुके हैं जब कोई एक लिखित संविधान रचा गया था, और इसके उपरांत बहुत से देशों ने अपने संविधानों को लेखबद्ध किया, अतएव सभी लिखित संविधान अपने मुख्य प्रावधानों में एक जैसे ही प्रतीत होंगे। ये बिल्कुल सही उन्होंने कहा था। अतएव इतनी देरी से लिखे जाने वाले संविधान में नवीनता यदि वह संभव है तो वह केवल इतनी हो सकती है कि उसमें उन संविधानों के दोष अथवा त्रुटियों को कम कर दिया जाए और देश की आवश्यकताओं के अनुरूप उसमें व्यवस्था की जाए। अंबेडकर साहब ने मुख्य बल मौलिकता पर नहीं दिया, उन्होंने व्यवहारिकता पर बल दिया था जो भारतीय समाज की तथा समय की आवश्यकताओं को पूरा कर सके। लास्ट में मैं एक चीज और शेयर करना चाहता हूं जिससे ये पता चलता है कि हमारी केंद्र सरकार और राज्य की सरकारों ने भारतीय संविधान के आदर्शों को अब तेजी से लागू करना शुरू कर दिया है, क्योंकि जब भी किसी दस्तावेज के बारे में, किसी कानून के बारे में ज्यादा चर्चा होती है, सरकारी तंत्र के द्वारा चर्चा कराई जाती है, तो निश्चित रूप से सोसाइटी के ऊपर उसका प्रभाव पड़ना स्वाभाविक है। गुजरात के अहमदाबाद के एक प्रसिद्ध होटल द हाउस ऑफ मंगलदास गिरधर दास के रिसेप्शन के दरवाजे पर संविधान के प्रियम्बुल को लिख कर लगाया गया है, एक बहुत अच्छा संदेश है। महाराष्ट्र में प्राथमिक और माध्यमिक विद्यालयों के छात्र हर सुबह प्रार्थना के बाद भारतीय संविधान की प्रस्तावना भी पढ़ेंगे। राज्य में ये पहल संविधान की संप्रभुता सबके हित में एक कार्यक्रम के तहत 26 जनवरी से शुरू की जा रही है। सरकार ने ये कदम ऐसे समय उठाया जब कई जिलों में, कई शहरों में नागरिकता संशोधन कानून के विरोध में प्रदर्शन तक हो रहे हैं। सर समय दो लाइन और समराइज कर रहा हूं। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने 25 नवंबर 1949 को संविधान सभा में दिए गए अपने भाषण में कहा था कि किसी भी देश के संविधान की सफलता उसके नागरिकों व संविधान को चलाने वालों के चरित्र, उनकी नियत पर निर्भर करती है। उन्होंने आगे कहा कि संविधान चाहे जितना अच्छा क्यों न हो, यदि उसे चलाने वालों में संविधान के मूल्यों के प्रति समर्पण और उसे लागू करने का जज्बा नहीं है तो वह निर्जीव अक्षरों का समूह मात्र बना रहेगा। इसके उलट यदि संविधान में कोई कमी रह गई हो किंतु उसका पालन करने वाले लोग संविधान के प्रति निष्ठावान हैं, तो वे उन कमियों को दूर करके जीवंत समाज का निर्माण कर लेंगे। कोई भी संविधान केवल अपने मंत्राक्षरों के बल पर सफल नहीं हो सकता,
यह देश के नागरिकों के जज्बे से सफल होता है, इसके लिए संविधान के सपने को आत्मसात करके उसके मुताबिक आचरण करना होता है। संविधानवाद की संस्कृत विकसित करनी होगी, इस मामले में हम अभी बहुत पीछे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच सर, इतने अच्छे तरीके से इतने प्रभावशाली उदाहरणों के साथ इस जटिल विषय का प्रस्तुतिकरण, हम लोगों की तरफ से आपको साभार। आपके संपूर्ण व्याख्यान, संपूर्ण ज्ञान से ओतप्रोत व्याख्यान को अगर एक शब्द देने की कोशिश करूं तो वो होगा सार गर्भित व्याख्यान। धन्यवाद सर। नाउ इट्स टाइम टू प्रपोज वोट ऑफ थैंक्स, एंड फॉर दैट ऑन बिहाफ ऑफ ऑर्गेनाइजिंग कमिटी ऑफ दिस वेबिनार आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट डॉक्टर गीतिका श्रीवास्तव मैम from the Department of Physics and Electronics, Dr. Ram Manohar Lohia, Awadh University. Ma'am is also heading the placement cell of our university as the director of PSSDC, Dr. Ram Manohar Lohia, Awadh University. So just welcome, ma'am. Welcome for the vote of thanks. Dhanyavaad Shambhavi. Meri awaaz saaf aa rahi hai? Bilkul, ma'am. To main sarvpratham dhanyavaad dena chahti hoon apne sabhi sammanit vaktaon ko, माननीय न्यायाधीश श्री प्रमोद श्रीवास्तव जी को, अपने अन्य वक्ता अधिष्ठाता विधि संकाय डॉक्टर ए के राय जी को, माननीय कुलपति जी को, जिन्होंने अपने व्यस्ततम कार्यक्रम से समय निकालकर आज हमारे विश्वविद्यालय के इस कार्यक्रम में जुड़े और हम सभी को बहुत सारी जानकारी दी। मैं सर्वप्रथम धन्यवाद ज्ञापित करना चाहूंगी आज के अपने द्वितीय वक्ता का, डॉक्टर राय का, जिन्होंने बताया कि किस प्रकार हमारी स्वतंत्रता एक क्रांति से मिली है और कैसे ये संविधान प्रतीक है हमारी भारत की जीवनधारा का, स्वतंत्रता का, जागृति का और क्रांति का। अपनी क्षमता के अनुसार सफलता प्राप्त करने के लिए समान अवसर प्रदान करने वाला यह संविधान है। सर्वोदय सामाजिक न्याय इसकी मुख्य आधार स्तंभ है। अपने उच्च राष्ट्रीय विचारों को हमारे समक्ष रखने के लिए हम सबकी तरफ से आपको साधुवाद सर। थैंक यू। अब मैं धन्यवाद सर। अब मैं धन्यवाद देना चाहती हूँ हमारे प्रथम वक्ता का, माननीय न्यायाधीश श्री प्रमोद श्रीवास्तव जी का, जिन्होंने बहुत ही बेबाकी के साथ अपने विचार हमारे समक्ष रखे। उन्होंने बताया कि भारत का संविधान एक लिखित संविधान है और इसकी शुरुआत में एक प्रस्तावना भी लिखी गई है जो संविधान की मूल भावना को सामने रखती है। संविधान को समझने से पहले उसकी प्रस्तावना को समझना होगा और हम सबके लिए बहुत आवश्यक है कि हम इस प्रस्तावना को याद रखें। प्रस्तावना के जो प्रारंभिक पांच शब्द हैं, उन पे इन्होंने बहुत बल दिया। ये पांच शब्द संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक और गणराज्य। और हमें ये बताया कि ये पांच संविधान हमारे संविधान के स्वरूप को इंगित करते हैं। हालांकि 1976 में 42वें संवैधानिक संशोधन में इसमें बहुत सारे संशोधन किए गए और कुछ नए शब्द भी जोड़े गए थे, उन्होंने अपने विचार उस पर भी रखे हमारे सामने। मैं आपको बताना चाहूंगी सर कि आज सुबह ही हमारे भारत के माननीय राष्ट्रपति महोदय श्री रामनाथ कोविंद जी ने हमें संविधान की प्रस्तावना का उवाच कराया और हमें ये पहली बार हम सबने इस प्रस्तावना का उवाच किया और हमें ये बताया कि ये जो भारतीय संविधान है ये समस्त नागरिकों को सामाजिक आर्थिक रूप से न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समानता, व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की अखंडता को सुनिश्चित करने वाली और बंधुता को बढ़ाने वाली है। तो मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ कि आपने प्रस्तावना पे इतना बल दिया और बेबाकी से प्रस्तावना के बारे में अपने विचार हमारे समक्ष रखे। अंत में मैं धन्यवाद देना चाहती हूँ विश्वविद्यालय की माननीय अधिष्ठाता छात्र कल्याण प्रोफेसर नीलम पाठक मैडम का, विश्वविद्यालय के विभिन्न संकायों के सभी वरिष्ठ अधिष्ठाताओं का, सभी आचार्यों का, विश्वविद्यालय परिवार के उन सभी सदस्यों का जो आज इस कार्यक्रम में ऑनलाइन हमारे साथ जुड़े। मैं धन्यवाद ज्ञापित करना चाहूंगी इंजीनियर शांभवी का, जिन्होंने इस कार्यक्रम का सफलतापूर्वक संचालन किया, और विश्वविद्यालय की टेक्निकल टीम का, जिन्होंने निर्बाध रूप से इस कार्यक्रम का प्रसारण किया। हम उम्मीद करते हैं कि आज का यह कार्यक्रम अपने उद्देश्य में सफल हुआ होगा और हमारी युवा पीढ़ी को संविधान की प्रस्तावना और उसके मूल उद्देश्य से सभी को एक अच्छा परिचय मिला होगा। इसी के साथ सबका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू।
Thank you very much, ma'am. Thank you for the wonderful proposal of vote of thanks. Now, with this, I request Engineer Paritosh Tripathi, sir, to play national anthem. Sir, kindly play the national anthem in online mode. I would request everyone to kindly rise at their respective places while the national anthem will be played. पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल गंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मागे गाहे तव जय गाथा जन गण मंगल दायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे मैं सबों को प्रणाम करते हुए इस वेबिनार में जुड़ने के लिए धन्यवाद व्यक्त करती हूँ एवं मैं रिक्वेस्ट करती हूँ प्रोफेसर नीलम पाठक मैम से इस वेबिनार के समापन की घोषणा करने के लिए मैम आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और अब हमारा ये वेबिनार अपने अंतिम पड़ाव पे पहुंच चुका है और इससे जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू श्याम बाबी थैंक यू एवरीवन थैंक यू मैम अब हम लोग डिस्कनेक्ट होते हैं जी